morning everyone. So once again I'm here. फ्रेंड्स, आज बहुत सारे लोग मेरे पास इस तरह की शिकायत लेकर आ रहे हैं कि मैम कोल्ड का प्रॉब्लम हो रहा है, कफ का प्रॉब्लम है, बिकॉज विंटर्स आ गई हैं। तो क्यों ना हम अपनी डाइट में छोटे मोटे मॉडिफिकेशन करें और अपनी इस तरह की प्रॉब्लम को क्योर करें। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको कुछ बहुत सारे ऐसे वैल्यूएबल टिप्स बताने वाली हूँ जिनको आप अपनी डाइट में इंक्लूड करेंगे तो इस तरह की प्रॉब्लम को आप क्योर कर सकते हैं, वो भी इन टिप्स को अपनी डाइट में इंक्लूड करके। द फर्स्ट थिंग विच इज जिंजर। जिंजर फ्रेंड्स, वी ऑल नोज इट्स अवेलेबल एवरीवेयर इन द मार्केट। जिंजर का आप किसी भी फॉर्म में यूज कर सकते हैं। जिंजर की अगर आप चाहें तो उसकी चटनी बना सकते हैं। जिंजर का अगर आप चाहें तो जिंजर टी यूज कर सकते हैं। उसके लिए आपको सिर्फ पानी में जिंजर बॉईल करने की जरूरत है। आप वो भी अपने डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं। दिन में 2 से 3 कप अगर आप जिंजर ले लेंगे तो डेफिनेटली आपको हेल्प होगी कोल्ड में। सेकेंड फूड आइटम की अगर हम बात करें तो सेकेंड फूड आइटम हमारा है सिनेमन, जिसको हम दालचीनी कहते हैं। फ्रेंड्स, दालचीनी मार्केट में आपको कहीं से भी मिल जाएगी और दालचीनी को अगर आप चाहें तो अपनी चाय में या फिर आप अपने मिल्क को फ्लेवर कर सकते हैं दालचीनी का, या फिर अगर आप चाहें तो सिनेमन टी बना सकते हैं। उसके लिए आपको पानी में सिर्फ 1 से 2 पिंच आपको सिनेमन डालना है और उसको बॉईल करना है अच्छे से। उसको आप स्मॉल सिप्स के साथ लें। अगर आपको थोड़ा सा फ्लेवर इशू आता है या कई लोग बहुत ज्यादा पसंद नहीं करते दालचीनी का फ्लेवर, तो वो लोग क्या कर सकते हैं, अपने पानी में जगरी डाल दें तो उससे थोड़ा सा पानी में मिठास आएगा और उससे आपको पीने में आसानी होगी। थर्ड फूड आइटम की अगर हम बात करें तो वो है हमारे बेसिल, जिसको हम तुलसी भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स, तुलसी लीव्स को आप अपने डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो उसको फाइनली चॉप करके अपने सैलेड के ऊपर स्प्रिंकल कर सकते हैं, उससे आपकी डाइट में तुलसी इंक्लूड होगा। अगर आप चाहें तो तुलसी की टी बना सकते हैं, या फिर आप तुलसी को सिंपल पानी में बॉईल करके उसके स्मॉल सिप्स दिन में लेते रहें तो आप देखेंगे कि आपकी कोल्ड और कफ की प्रॉब्लम क्यों नहीं स्टार्ट हो जाएगी। सो फ्रेंड, ये कुछ टिप्स थे जो कि आज मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए। आपकी कोल्ड का और कफ की प्रॉब्लम को कहीं कुछ हद तक आप देखेंगे कि अगर आप इन टिप्स को करते हैं अपनी डेली की लाइफ में तो आपकी सारी प्रॉब्लम क्योर होनी स्टार्ट हो जाएगी। So until the next time, eat smart, move more, sleep right, and